भीम बॉल से खेल रहे थे, तभी उनका बॉल घासों में चला जाता है। भीम बॉल लेने के लिए तो जाते हैं, लेकिन लकड़ी में उनका पैंट फंस जाता है। भीम का पैंट तो लकड़ी में ही रह जाता है, लेकिन भीम बॉल आकर ले लेते हैं। भीम का पैंट बंदर लेकर हंसने लगता है। भीम बंदर से अपनी पैंट मांगते हैं, लेकिन बंदर उनको पैंट भी नहीं देता और चिढ़ाने भी लगता है। फिर भीम एक गाय के पास जाते हैं, फिर वो गाय भीम को घास का पैंट पहना देती है। फिर भीम खुशी के मारे नाचने लगते हैं। दोस्तों आगे क्या हुआ ये जानने से पहले माँ के लिए तो सब लाइक सब्सक्राइब करते हैं। देखते हैं आज पापा के लिए कौन कौन लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है। फिर भीम छुपके से बंदर के पास जाते हैं और बंदर से अपना पैंट छीनने लगते हैं। भीम कैसे भी करके अपना पैंट ले ही लेते हैं।